अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज हमारे पास आ गया है कुछ नया प्रोडक्ट जिसको हम रिवील करने जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोडक्ट है और इसको हम अनबॉक्स कर रहे हैं। और ये सब नाम वाले प्रोडक्ट हैं जिसके अंदर हमें आपको देखने को मिलेगा नाम लिखा हुआ है। और इसको ओपन करने के बाद हम दिखाएंगे इसके अंदर नाम भी लिखा हुआ है। अगर इस तरह से प्रोडक्ट आपको चाहिए तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं।